इंडिया का पहला फेमस मैकेनिकल कीबोर्ड भले ही टीवीएस गोल्ड हो। पतंजलि आए हुए हैं अभी हाल मम्मी के साथ, मम्मी तो उधर है, शॉपिंग चालू। घी ले लिया, ओट्स ले लिया। मैं 675। ये जो कीबोर्ड है ना, हाँ। ये इंडिया का पहला मैकेनिकल कीबोर्ड है, मतलब बहुत अच्छा कीबोर्ड है ये। हाँ, तो मैं कह रहा था कि भले ही पहला मैकेनिकल कीबोर्ड तो वही है जो अंदर रखा हुआ है पतंजलि की दुकान के अंदर, लेकिन इंडिया का पहला बजट सेंट्रिक गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड जिसके अंदर बत्तियां लगी थी ना, आई होप यू गेट द रेफरेंस, वो ये है। दिस इज द लेजेंडरी MK881 फ्रॉम रेड गियर। बी रोल प्लीज। एंड टुडे यानी कि इसके लॉन्च डेट के अप्रॉक्सीमेटली 4.5 साल के बाद में I'm gonna be revisiting this thing and we'll be having a look at how this thing has been holding up after so many years. Also, channel को करें subscribe and if possible do like the video and also ring the notification bell. Let's begin the video guys. Let's do that. Wear and tear की बात करें तो there has been no physical damage to my keyboard yet 4 कीज की लाइट अब खराब हो गई है। Also, the clicky sound of the keyboard is no longer audible and all you hear right now while typing is just the खट-खट sound, nothing but the खट-खट sound. आप खुद ही सुन लें। With that sound being heard, जो इसके अंदर आखिरी चीज थी जो कि wear and tear के अंदर फॉल करती है वो है इसके केबल। Now the cable was braided cable and hence केबल के अंदर कोई इशू नहीं है। It is still 10 on 10, it is still intact and there is no issue in that department whatsoever. इस सवाल का सिंपल आंसर होगा YES। रीजन बीइंग कि इसको लॉन्च हुए अब हो चुके हैं अराउंड 5 साल एंड बिकॉज ऑफ दैट 5 years आजकल जो नए कीबोर्ड्स आते हैं मार्केट के अंदर दे टेंड टू हैव मोर फीचर एंड दे ऑल्सो टेंड टू कॉस्ट लेस देन द प्राइस जिस पर ये लॉन्च हुआ था। तो आजकल जो आ रहा है वो काफ़ी बढ़िया आ रहा है और ये जब लॉन्च हुआ था ये उस टाइम के हिसाब से काफ़ी बढ़िया है, लेकिन आज की डेट के अंदर दिस थिंग इज़ रियली फॉलिंग अपार्ट और मोर लाइक falling behind in such a fast pace race. But screw all of that, I'm gonna tell you my side of the story कि मेरा सब्जेक्टिव साइड क्या है इस कीबोर्ड को लेके। तो ये जब कीबोर्ड मैंने परचेस किया था उससे दिन से लेके मैंने इस कीबोर्ड को लगभग 2 साल तक एकदम रोज़ इस्तेमाल किया है और मैं रोज़ स्क्रिप्ट वगैरह लिखता था। तो आई हैड बीन यूजिंग दिस कीबोर्ड फॉर 2 years, वो भी अच्छे तरीके से। उसके बाद ये हुआ कि मैंने इस कीबोर्ड को हटा दिया क्योंकि इस कीबोर्ड के अंदर कुछ कीज़ अब काम नहीं कर रही थी और कुछ कीज़ कुछ ज़्यादा ही काम कर रही थी एंड हेंस आई बॉयकॉटेड दिस कीबोर्ड। लेकिन आज की डेट के अंदर जब मैंने इसको वापस से उठाया टू मेक अ वीडियो, इसके अंदर मैजिकली सारी की सारी कीज़ अब काम कर रही हैं। लेकिन मेन बात यह है कि आई हैव नो आइडिया एंड आई हैव नो इन्फॉर्मेशन कि जो कीज़ अभी काम कर रही हैं जो कि पहले काम नहीं करती थी वो अब कब तक और काम करेंगी। एंड हेंस आई फील लाइक दिस वन थिंग कि दिस कीबोर्ड हैज़ लिव्ड इट्स ओन डेज। लेकिन कोई अगर मुझसे ये पूछता है कि ब्रो आर यू हैप्पी विद द परचेज दैट यू मेड, तो उसका जवाब 2 होंगे। पहला, दिस थिंग रियली गिव मी द सुपर हैप्पी एक्सपीरियंस ऑफ यूजिंग अ मैकेनिकल कीबोर्ड। लेकिन ऑन द वेरी अदर हैंड मेरे पास में इसके पहले एक लॉजिटेक का कीबोर्ड था जो कि एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड था और वो कीबोर्ड 10 साल से ज़्यादा चला था। तो जब वो वाला कीबोर्ड जो कि मेम्ब्रेन कीबोर्ड था, इफ़ दैट कुड वर्क फॉर अराउंड 10+ years, आई रियली डिड होप कि ये जो कीबोर्ड होगा मैकेनिकल वो कम से कम 4.5 साल या 4 साल तो कम से कम चलता ही चलता। लेकिन दिस थिंग डाइड ऑन मी, मतलब मोर लाइक started dying on me in just 2 years of usage. तो ये मेरा पर्सनल साइड का ओपिनियन था। लेकिन ट्रूथ बीइंग टोल्ड द सेम कंपनी विच इज़ रेड गियर हैज़ लॉन्च्ड देयर न्यू कीबोर्ड विच इज़ दी रेड गियर का दिस वन, जिसके अंदर एक वॉल्यूम नॉब भी है। इट लुक्स मोर सेक्सी एंड आई एम प्रिटी श्योर कि वो काफ़ी बढ़िया होगा। सो लुकिंग फॉरवर्ड टू दैट थिंग। अभी के लिए आज के वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं इन द नेक्स्ट वन। आई रियली वांट यू ऑल टू जस्ट कमेंट डाउन बिलो कि व्हाट काइंड ऑफ कीबोर्ड डू यू यूज एंड हाउ हैज़ बिन योर एक्सपीरियंस ऑफ मैकेनिकल कीबोर्ड एंड हाउ हैज़ बिन योर एक्सपीरियंस ऑफ अ मेम्ब्रेन कीबोर्ड। तो आप किसको ज़्यादा पसंद करते हैं या जो भी है मैकेनिकल कीबोर्ड वर्सेस मेम्ब्रेन कीबोर्ड, इन द चैट यानी कि नीचे कमेंट्स के अंदर ज़रूर लिखें। कमेंट करने से बढ़ता है एंगेजमेंट एंड आई नीड all the engagement that I can get. तो मिलते हैं अगले वीडियो के, तब तक के लिए टेक केयर एंड जॉनी आउट, पीस। ऑल्सो लाइक एंड सब्सक्राइब, पीस।